ਦੇ মিডিਆ ਤੋਂ ਫਟੇਗੜਾ ਸਾਹਿਬ ਸਤਵੰਤ ਭਾਜੀ ਫਟੇਗੜਾ ਚੂੜੀਆਂ ਤੋਂ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆਂ ਆਖਦੀ ਆ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਫਟੇਗੜਾ ਦੇ ਲੋਕੋ। ਉਹ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਬੜਾ ਦੁੱਖ ਲੱਗਦਾ ਵਾ ਕਿ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਅਸੀਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਕਾਂਗਰਸੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਸੀ ਨਾ ਅਸੀਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਸਮਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਆਮ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਭੁਾਈਆਂ ਸੀ। ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਹੁਣ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੁੱਖ ਲੱਗਦਾ ਵਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਇਹੀ ਇੱਥੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਨੇ ਚਾਹੀਏ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਭੈਣ ਭਰਾ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਉਹ ਘਰ ਨਹੀਂ ਚਿੱਤ ਕੇ ਸਾਡੀ ਹੱਕ ਸਮੂਹ ਸਾਥ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਸਭ ਲਈ ਬਹੁਤ ਮਾਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਔਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅਸੀਂ ਭਾਗਾ ਵਾਲੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਡਾਕਟਰ ਪੀਮਰਾਓ ਸਾਭ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਅੰਸ਼ਵੰਸ਼ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੇ ਬਣੇ ਸੈਕਿੰਡ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਡਾਕਟਰ ਪੀਮਰਾਓ ਸਾਭ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗ੍ਰੈਂਡਸਨ ਡਾਕਟਰ भीमराव जशवंत अंबेडकर जी साढ़े विराजमान ने इन इतने बहुत धनबाद गुरदासपुर से अमृतसर जी का पिता ने सारा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया संतान किया मैं आज अपने शहर मैं बटाले का मेरा जन्म है और मैं अमृतसर जमी बनी और हूँ मैं बॉम्बे सैकल हाँ मैं बॉलीवुड प्लेबैक सिंगर हाँ भारत द संविधान गाने वाली भारत की मैं पहली बेटी हाँ बाबा साहब के संविधान में गाना बड़ा मुश्किल से मेरे लिए क्योंकि उन्होंने संविधान में आप भी वर्ड इधर उधर हिला नहीं सकते थे। तो मैं बड़ा मुश्किल हो लेकिन मैं गाया बड़े बड़े सिंगर आए मेरा एक जनून से कि मैं ये गाँ है तो उन्होंने मैं गा गाने की कोशिश की लोगों तो अपने नसीब न सब कुछ मिले होना लेकिन मैनु संविधान की वजह मैं इंटरनेशनल सोशल वर्कर हाँ और ह्यूमन राइट इंटरनेशनल ह्यूमन राइट कमीशन की गुडविल अंबैसेडर हूँ वर्ल्ड पार्लीमेंट अमेरिका की ब्रांड एम्बैसडर हाँ मैं फाउंडेशन है जोड़ी मैं चला रही बॉम्बे शुन्य से शिखर भी ही वर्क करते हैं और मेरे हर प्रोग्राम डॉक्टर भीम राव लशवंत जी अंबेडकर जी मेरे फंक्शन हमेशा चीफ गैसट रही और बॉम्बे बहुत सपोर्ट है और मैं इस पार्टी की महिला में प्रेजिडेंट भी हाँ गुरु का खालसा वाहे गुरु जी के फतेह जय भी अच्छा लगा आप सभी को मिलके जो मीटिंग का आयोजन संतोष जी मैडम ने किया है और वहां से पटाला के लोगों के लिए मैं कुछ बातें रखना चाहता हूँ छह महीने से मैं इस पंजाब में आ रहा हूं और देख रहा हूं यहां पंजाब का पूरा मैंने एनालिसिस करके बैठा हूं राजनीति का सब मुझे पता चला कि यहां की स्टेट की पॉपुलेशन जहां हमारे लोग जाता है बाबा साहब को मानने वाले ज्यादा लोग हैं लेकिन राजनीति का कोई विफलता सफलता नहीं मिलती इसके लिए यहाँ के पंजाब से मैंने जो से शुरुआत की, जालंधर गया फखवारा गया होशियारपुर में संत रविदास जी की जयंती पर था दिल्ली में मैं लाल किले के बाजू के मैदान से रविदास जयंती की शुरुआत की कई तो पढ़े लिखे लोगों ने मुझे बताया भूनाव जी यहां कुछ पार्टी की मूवमेंट शुरुआत कर दो इस पंजाब में उसकी कमी है क्योंकि वोमेंट एक ज़माने महीने भी इतिहासों के पन्ने पलटे जहां रिपब्लिकन पार्टी थी इस पंजाब में तो मैंने सोच लिया कि वह हमें भी शुरुआत करनी पड़ेगी जिस अम्बेडकरवादी पार्टियों को अपने सपोर्ट दिया जो लखनऊ उत्तर प्रदेश से उनके लीडर आते हैं लेकिन आज का समय देखा जाए। बोले सो निहाल बोले सो निहाल प्रीतम सिंह जी चीना साहब कृपा करके और? निशान सिंह जी ਪਾ ਜਿਹਦੀ ਸਟੇਟ ਪੱਧਰ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਰਜ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਨਮਸਕਾਰ ਸਾਰੇ। ਮੈਂ ਡਾਕਟਰ ਚੰਦੂ ਕੁਲਸੀ ਹਾਂ ਬਾਲੀਵੁੱਡ ਫਿਲਮ ਐਕਟਰ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਹੋਰ ਅੰਨੀ ਹੋਣ ਦੇ ਬਿਸਰਦਾ ਮੈਂ। ਮੈਨੂੰ ਨੋਮੀਨੇਟਡ ਅ ਨੋਬਲ ਪਰਸਨਸ। ਉਹ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਬਟਾਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ। ਉਹ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਗਾੜੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਨੇ ਆਲਰੇਡੀ ਤੇ ਮੈਂ ਆਇਆ ਹਾਂ। ਪੁਤ ਪੁਤ ਪਬਲਿਕ ਪਾਰਟੀ ਵੀਰ यवंत अंबेडकर जी जो इलेक्शन लड़ने वाले ने हशियारपुर तो उन्होंने भी कैंडिडेट छोड़ा बटाले बच्चे संतोष भेन जी खड़े और इन्होंने उस पार्टी वास्ते एम पी के इलेक्शन बताने की so, है सो मेरी शुभकामनाएं संतोष जी ने इस पार्टी ने में इस पार्टी की प्रेजिडेंट हाँ पूरे पंजाब की मैल तो so, मेरी कामना है ना ना कि ये है। आ, मेरी कि और सारे खड़े हैं कौन सा पार्टी वालों आज मीटिंग की गई है और कितने उम्मीदवार पंजाब में इस पार्टी वालों उतारे गए हैं क्या कहना चाहूंगी पंजाब में प्रबुद्ध रिपब्लिकन पार्टी पहली बार आने वाला लोकसभा चुनाव लड़ने जा रही है मैं खुद प्रेसिडेंट प्रबुद्ध रिपब्लिकन पार्टी भीमराव यशवंतराव अंबेडकर होशियारपुर से इलेक्शन चुनने जा रहा हूँ वैसा देखा जाए तो हम लोग ने प्रस्ताव इंडिया गठबंधन के साथ रखा है कि हमारे को इंडिया गठबंधन में ले लो और पार्टी के दो तीन हमारे को सीटें दे दो करके लेकिन प्रस्ताव पर आज तक कांग्रेस ने कोई और दूसरे पार्टी ने कोई हमें रिस्पांस नहीं दिया है ऐसा होता है तो प्रबुद्ध रिपब्लिकन पार्टी पंजाब की तेरह की तेरह सीटें जो पार्लियामेंट की है वो हम लोग लड़ाने के काबिल में आज आ गए हमारे पास सक्षम ऐसे उम्मीदवार हैं एक देखा गया कि पंजाब में अंबेडकर मूवमेंट के कोई अभी ने लोग नहीं बचे हैं एक वैक्यूम तैयार हुई है पॉलिटिकल पावर्स में अंबेडकरी मूवमेंट में वो स्पेस हम लोग लेने के लिए मैं पंजाब में आया हूँ वैसे पंजाब हमारे लिए कोई नया प्रांत नहीं है डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर यहाँ दो बार आ चुके हैं गोल्डन टेम्पल में आज मैं सुबह गोल्डन टेम्पल में थे उन्होंने उनको उन्हों मैंने हिस्ट्री बताई वो भी जानते हैं कि बाबा साहब यहाँ आए थे हमारे पिताजी भी 1962, 1954 में यहाँ पंजाब में आए थे सिख धर्म का एजुकेशन लेने के लिए सीखने के लिए सिख धर्म के लिए बाबा साहब ने उन्हें भेजा था बाद में 1964 में मेरे पिताजी यशवंतराव यही होशियारपुर से इलेक्शन पार्लियामेंट का कॉन्टेस्ट किए थे नौ हज़ार होटों से हर गए खाली चार दिन यहाँ प्रचार के लिए आए थे इसके लिए पंजाब हमारे लिए कोई नया नहीं है 1964 में फिर से पंजाब में और अकाली दल की यहाँ सरकार थी ये सब पुरानी बातें हैं नए पीढ़ियों को ये मालूम नहीं है ये तुम्हारे माध्यम से मैं बताना चाहता हूँ पंजाब वासियों को इसके लिए फिर से दोबारा हिस्ट्री रिपीट करने का मेरा प्रयास है रिपब्लिकन को फिर से यहाँ खड़ा करना पंजाब स्टेट में ये मेरा मकसद है यहाँ के पंजाब के लोग बड़े नौजवान हैं मिल्ट्री देशभक्ति है उनमें किसानों का आंदोलन चलता है महीनों महीनों पर वहाँ दिल्ली के पिछली बार जो दिल्ली का बॉर्डर पर किसानों का आंदोलन हो गया वहाँ मैंने विजिट कर दी थी भाई यह सरकार जो वर्तमान में सरकार है वो डरती है तो पंजाब वालों से ही डरती है बाकी किसी को डरती नहीं ऐसे नौजवान धैर्यवान सक्षम लोग है इसीलिए मेरी शुरुआत अभी हमारी पार्टी तो तीन महीना पुरानी है उसकी उम्र लेकिन पंजाब में मैं खड़ी करूंगा इतना मेरा आत्मविश्वास है जहां लोग मुझे मिलते जा रहे वो बड़े लोग मिलते जा रहे इस कॉन्स्टिटी से जो गुरुदासपुर है मैडम जी मिल हमारे संतोष मैडम जी सक्षम है हम नारी का सम्मान करते हैं नारी को अधिकार देने की बात बाबा साहब ने की है यानी बाबा साहब ने नारी का अधिकार दिए है इसके लिए हमारी पार्टी नारी संगठन के साथ नारियों के साथ पचास तक का हम लोग उनसे हमारी भागीदारी देंगी राजनीति में उनका हिस्सा देगी रिस्पॉन्स कैसा आ रहा है सर अब काफ़ी रिस्पॉन्स है भाई मुझे तो सर, मैनिफेस्टो में ये हफ्ते भर में मेरा मैनिफेस्टो निकल के आएगा यहाँ पंजाब के लिए नया मैनिफेस्टो है हर एक स्टेट के लिए मेरा मैनिफेस्टो अलग अलग है पंजाब के लिए मैनिफेस्टो ये हफ्ते भर में आ जाएगा आपको दिया जाए जो कि ਡਾਕਟਰ ਪੀਮਰਾਓਸ ਜੁਸਵੰਤ ਅਮੀਦਕਰ ਸਾਫ ਜੀ ਦੁਆਰਾ ਸੰਚਾਲਿਤ ਹੈ ਪੂਰੇ ਭਾਰਤ ਚ ਐਕਟਿਵ ਹੋ ਚੁਕੀ ਆ ਪੰਜਾਬ ਚ ਵੀ ਇਹ ਪਾਰਟੀ ਐਕਟਿਵ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਲਗਾਤਾਰ ਅਸੀਂ ਮੀਟਿੰਗਸ ਲੜੀਆਂ ਹਰ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 200 300 400 ਬੰਦੇ ਦੀ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਮੀਟਿੰਗਸ ਆਲਰੇਡੀ ਸਾਡੀ ਆਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਫਰੀਦਕੋਟ ਸਾਹਿਬ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਤਰਨਤਾਰਨ ਔਰ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਇਹਨਾਂ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਲੋਕ ਸਭਾ ਵਾਲ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਤੇ ਵਿਚਾਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਵਿਚਾਰ ਹੈ ਔਰ ਜਲਦੀ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸੂਚੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਜਾਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ 15 ਮਈ ਦੇ ਇਨਵੈਂਟਰੀ। ਜਿਵਾਜ ਜਿਮਿਕਨ ਕੀਤੀ ਗਈ ਉਹਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਿਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਆਏ ਗਿਆ ਕਿ ਸਪਾਟੀਆਂ ਨੂੰ ਆਜਾਏ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮੈਂ ਸੰਤੋਸ਼ ਕਾ ਰੰਦਾਵਾ। ਅੱਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਸੀ ਡਾਕਟਰ ਅੰਬੇਦਕਰ ਜੀ ਦੇ ਪੁੱਤੇ ਡਾਕਟਰ ਜਸਵੰਤ ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਜਸਵੰਤ ਸਿੰਘ ਰਾਓ ਜੀ ਸਾਡੇ ਮੁੱਖ ਮਹਿਮਾਨ ਸੀ। ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਪਾਰਟੀ ਆ ਪ੍ਰੋਬਿਧ ਫ੍ਰੀ ਪਬਲਿਕ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਸੁਣਿਆ ਵਾ ਜੋ ਕਿ ਮੈਂ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਚੋਣ ਨੂੰ ਲੜ ਕੇ ਜਿੱਤ ਕੇ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਸ਼ਕਲਾਂ ਵਾ ਪਿੰਡਾਂ ਦੀਆਂ ਉਹ ਮੈਂ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੀ ਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜਿੰਨੇ ਮੱਤ ਹੋਏਗੀ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਮਦਦ ਕਰਾਂਗੀ ਤੇ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੀ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹ ਸੀਟ ਜਿਹੜੀ ਲੜ ਕੇ ਆ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸੀਨੀਅਰ ਦੇ ਚਿੱਤ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਨ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਗੇ ਵਧਾ